हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बाइक डॉक्टर सुबोध कुमार। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप लोग भी अच्छे ही होंगे। फ्रेंड्स, मैं एक वीडियो बनाने जा रहा हूं। फ्रेंड्स, मेरे को वीडियो बनाने का कोई अनुभव नहीं है, बट मैं ट्राई कर रहा हूं। अगर मेरे वीडियो बनाने से अगर आपको कोई भी पॉजिटिव पॉइंट मिल रहा है, कोई भी अच्छा कुछ पॉइंट आपको लग रहा है कि सही है, तो प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, मैं ऐसा कोई वीडियो नहीं बनाता हूँ जिससे कि किसी भी फ्रेंड्स को देखने के बाद में ऐसा महसूस ना हो कि वीडियो में गलत जानकारी मिल रहा है और इस गलत जानकारी से किसी को कुछ गलत थिंकिंग हो। फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ कि आप हमारे वीडियो को देखेंगे और लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं वॉश मशीन होता है ना 6 kg का LG कंपनी का, वो मैं बताने वाला हूँ कि उसके अंदर में इलेक्ट्रिकल मोटर होते हैं, इलेक्ट्रिकल स्विच होते हैं, वायरिंग होते हैं, वो कैसे काम करता है, स्विच कैसे काम करता है, उसके अंदर में कितना मोटर होता है, और वॉश कपड़ा वॉश कैसे होता है, क्या प्रोसेस होता है। जैसे हम स्विच में डालते हैं सब प्लग, और वहाँ से स्विच डालने के बाद सप्लाई हम वॉश मशीन के अंदर में देते हैं, तो वह सप्लाई कहाँ कहाँ जाता है, कैसे काम करता है, कैसे आप पता लगा सकते हैं कि मेरा वॉश मशीन के अंदर में क्या फॉल्ट है। कभी फ्रेंड्स होता है क्या कि थोड़ा भी वायर कहीं से कट जाने के बाद में थोड़ा भी फॉल्ट होता है तो वॉश मशीन चलता नहीं है, मोटर नहीं चलता है, तो आपको लगता है कि बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, जबकि ऐसा होता नहीं है। जब आपको जानकारी रहेगा तो खुद आप वॉश मशीन को खोल करके और कुछ उसका वायरिंग को चेक करके आप वायर जॉइंट करके, या उसके अंदर में जो भी स्विच मोटर हो उसको चेक करके आप खुद से चेंज कर सकते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि जब आपका वॉश मशीन काम नहीं करता है तो आप डायरेक्ट वॉश मशीन के जो कस्टमर होते हैं उनको फ़ोन करके बुला लेते हैं, और वो आते हैं, झूठ मूठ का वॉश मशीन आपको खोलते हैं और वायर ज्वाइंट करते हैं, छोटा मोटा फॉल्ट रहता है, फिर भी आपको 1000 रुपया सर्विस चार्ज लेके चले जाते हैं, जिससे आपको परेशानी होता है। फ्रेंड्स, किसी भी कंपनी का हो वॉश मशीन, या तो 6 kg का हो, 10 kg का हो, 15 kg का हो, आप चाहें तो खुद उसको सर्विस कर सकते हैं। बट आपको जानकारी होना चाहिए कि आपका वॉश मशीन के अंदर में इलेक्ट्रिकल वर्क कैसे होता है, क्या क्या उसके अंदर में मटेरियल होता है, क्या क्या कौन सा मोटर का क्या काम होता है, कौन सा वायर कहाँ जाता है, फेस वायर कहाँ जाता है, न्यूट्रल वायर कहाँ जाता है, बॉडी वायर कहाँ जाता है, मोटर के अंदर में कितना पावर सप्लाई आता है, किस समय आता है, कौन सा स्विच ऑन करते हैं तो आता है, स्विच ख़राब है कि वायर ख़राब है कि मोटर ख़राब है। फ्रेंड्स, इसकी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, मैं नए वीडियो बना रहा हूँ, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करेंगे। थैंक यू। अब आपको वॉश मशीन के पास लेकर चल रहा हूँ। तो अब आ गए हम वॉश मशीन के पास। फ्रेंड्स, ये है फ्रेंड्स वॉश मशीन, यह LG कंपनी का वॉश मशीन है। यह 6 kg का है, आप देख सकते हैं, ये 6 kg का है। और इसमें क्या होता है ना कि जो वॉश टाइमर का मोटर है वो काम नहीं कर, जैसे स्विच ऑन करते हैं तो यह मोटर नहीं चल रहा, जबकि वॉश टाइमर का यह बड़ा मोटर चल रहा है, जिसमें कपड़ा डाल के सर्फ डाल के इसको क्लीन करते हैं, तो ये मोटर काम कर रहा है। बट ये ड्रायर जो होता है ना, ये मोटर जो ड्राई करता है कपड़ा का, ये काम नहीं कर रहा। अब इसको हम कैसे पता करेंगे कि मोटर काम नहीं कर रहा है, क्या फॉल्ट है, कहीं से वायर तो नहीं कट गया है, कहीं से कोई चूहा तो वायर नहीं काट दिया है, कि सप्लाई नहीं आ रहा है, मैं इस वीडियो में अभी देखने वाला हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि यह काम कैसे करता है। इसके अंदर में जो स्विच देख रहे हैं, वॉश टाइमर स्विच, सेलेक्टर, ड्रेन सेलेक्टर, स्पिन टाइमर,
फ्रेंड्स ये वॉश टाइमर है एंड वाटर सेलेक्टर है, जिसको इसके अंदर में वाटर रहने पर रहता है और वाटर को हम लोग रिमूव करना चाहते हैं तो इस वाटर सेलेक्टर से ओपन क्लोज करके वाटर सेलेक्टर को हम पानी बाहर करते हैं। यह है ड्रेन सेलेक्टर। ड्रेन सेलेक्टर में यानी रोटेट करने का काम करता है। ये स्पिन टाइमर है। यह है मैकेनिक स्पिन टाइमर। इसमें मैकेनिक स्पिन टाइमर का आप साउंड सुन सकते हैं। अब ये ऑफ कर दिया या ऑन किए जबकि साउंड हो रहा है। इस टाइमर का नाम है मैकेनिक स्पिन टाइमर। जब यह एक मैकेनिक के टाइप पर काम करता है, जबकि इसका पावर सप्लाई देख सकते हैं आप। यहाँ पावर सप्लाई देख सकते हैं। पावर सप्लाई यहाँ पर है, इसमें कोई सप्लाई उपलाई नहीं है, कोई करंट नहीं है। इसको ओनली ऑन कर रहे हैं तो साउंड आ रहा है, आप देख सकते हैं। यह स्विच जो होता है ना मैकेनिक टाइमर होता है, बिना सप्लाई का ही काम करता है। आपको हम अंदर से लेके चलते हैं। ये आपको डायोड हो गया, यह डायोड हो गया। इसमें फेस वायर आया और ये फेस वायर इनपुट है और ये आउटपुट है। ये आपका हो गया वॉश टाइमर। वॉश टाइमर ये आपका हो गया। ये सिलेक्टर हो गया, जो आपको मैंने बताया कि पानी को जैसे रिमूव करना है तो स्विच ऑन ऑफ करेंगे तो पानी को आउटपुट इस पाइप के रास्ते से कर दिया जाता है। इस पाइप के रास्ते से बाहर कर दिया जाता है। ये आपका होगा मैकेनिक स्विच। मैकेनिक स्विच टाइमर ये इसका नाम है। फ्रेंड्स अब आपको मैं बताऊंगा, ये जो आप देख रहे हैं ना वॉश टाइमर स्विच। वॉश टाइमर स्विच जैसे ही ऑन करते हैं तो कौन सा मोटर चालू होता है। वॉश टाइमर स्विच हम ऑन करते हैं तो ये जो बेल्ट लगा हुआ है ना वॉश टाइमर का, ये बेल्ट मोटर रोटेट होने लगता है, जिसके कारण ये बेल्ट जो है ना एक पुली से कनेक्ट है। ये जो बेल्ट है ना ये पुली से कनेक्ट है, देख सकते। जब यह पुली जब नचता है, रोटेट होता है इस पुली से, तो इसके अंदर में जो है गरारी है, यह गरारी होता है, इसको गरारी बोलते हैं। गरारी नचता है। इसी के अंदर में कपड़ा और पानी सरफ डाल के इसको रोटेट किया जाता है। जब कपड़ा अच्छा से क्लीन हो जाता है तो इसको अच्छा से ड्राई करने के लिए इसके अंदर में डालते हैं। इसको अंदर में डाल के इसके अंदर में डाल के इस स्पिन टाइमर स्विच को ऑन करते हैं। स्पिन टाइमर को स्विच को ऑन करते हैं। जब ये ऑन करते हैं तो ये मोटर में सप्लाई होता है। इस मोटर से कनेक्ट इसका ड्रायर है, इसका अंदर में है। ये मोटर खोल दिए हुए हैं। इसका स्टार्टिंग मोटर प्रॉब्लम है। इसका स्टार्टिंग मोटर प्रॉब्लम है। ये क्या हो रहा है ना कि स्टार्टिंग में मोटर नहीं चल रहा है, जबकि रनिंग बाइंडिंग इसका सही है, स्टार्टिंग बाइंडिंग इसका प्रॉब्लम है। फ्रेंड्स मैं अब आपको बतला रहा हूँ कि इसके अंदर में क्या क्या लगा हुआ है। देखिए स्पिन मोटर का है जो कपड़ा को क्लीन करने का काम करता है मोटर, और ये ड्रायर का है जो कपड़ा को सुखाने का काम करता है। इस मोटर से सुखाया जाता है। ये आपका कैपेसिटर हो गया 8 माइक्रोफैराड का 8 MFP, और ये आपका डोर स्विच हो गया। ये डोर स्विच हो गया आपका। एंड ये आपका मैकेनिक स्विच टाइमर हो गया। ये वाटर सेलेक्टर हो गया यह। एंड ये भी मैकेनिक स्विच हो गया। स्पिन टाइमर इसको बोलते हैं। ये डायोड हो गया। इस डायोड का काम होता है कि वोल्टेज आउटपुट देना, इनपुट रिटर्न नहीं लेना। NRV वाल्व की तरह काम करता है, मतलब आउटपुट देना, रिटर्न या सप्लाई नहीं देता है इसको। इसका काम यह होता है। फ्रेंड्स अब आपको मैं डायग्राम समझाऊंगा। फ्रेंड्स मैं आपको अब डायग्राम पर ले गया। फ्रेंड्स मैं इसका एक डायग्राम बनाया हूँ। ये जो ये देखना है सेम ऑटोमेटिक 6 kg वॉश मशीन, इसका नाम है सेम ऑटोमेटिक मशीन, इसका नाम है 6 kg वॉश मशीन का नाम है। फ्रेंड इसका डायग्राम आप देख सकते हैं। वायरिंग डायग्राम यहाँ पर पहले से कंपनी ने दिया हुआ है, बट ये पूरा क्लियर नहीं है, इसमें जल्दी आप समझ नहीं पाओगे।
इसमें जो स्पॉट रहते हैं इनके वही इस डायग्राम को समझ पाते हैं। देख सकते हैं मैंने एक इसका जो है ना फुल वायरिंग डायग्राम बनाया हूँ। आपको मैं इस पर बनाने का समझाने का कोशिश करता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इस वॉशिंग मशीन के अंदर में क्या क्या लगा हुआ है। सबसे पहले मैं बताऊंगा कैपेसिटर। यह कैपेसिटर है। एक कैपेसिटर में 4 वायर है। इस कैपेसिटर में 4 वायर हैं। यहाँ जब देख सकते हैं डायग्राम में कैपेसिटर लगा हुआ है। जब इसके अंदर में आप देख सकते हैं 4 वायर है। यह कैपेसिटर लगा हुआ है 8 माइक्रोफैराड का। 1 2 3 4, ये 4 वायर देख सकते हैं। जो आपका येलो है, ग्रे है, रेड है, ब्लैक में वाइट है। आप भी देख सकते हैं यहाँ पे रेड, येलो में ब्लैक, ग्रे। और दूसरा आपको मैं समझा रहा हूँ मोटर 1, फर्स्ट मोटर 1। ये मोटर को मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये मोटर देखिए, फर्स्ट मोटर जो है ना ये वाला है, जो एयर ड्रायर का काम का कपड़ा सुखाने का जो गिरारी होता है उसका काम होता है। इसका स्टार्टिंग बाइंडिंग आउट है जो अभी ख़राब हो गया है। इसको हम लोग चेंज करेंगे तो वॉशिंग मशीन सही हो जाएगा। इसके अंदर में भी वायर कर्लिंग कलर कोड देख सकते हैं। ब्लैक में येलो है, वाइट है और एक ग्रे है। ये ग्रे है। ये मोटर आप समझ गए। ये जो ये मोटर है, यह मोटर यहाँ पे लगा हुआ रहता है। ये 3 पॉइंट है ना, इसके नीचे में लगा हुआ रहता है। और सेकेंड मोटर आप देख सकते हैं। सेकेंड मोटर आपका यह है वाश टाइमर मोटर। वाश टाइमर मोटर बोलते तो इसको बोलते हैं, जो इस पर बेल्ट सेटिंग हुआ है। बेल्ट सेटिंग हुआ है। इसमें वायरिंग कलर कोड देख सकते हैं। येलो है, रेड है, वाइट है। येलो, रेड, वाइट आप देख सकते हैं। यहाँ पे भी इस मोटर में येलो है, रेड है एंड वाइट है। 3 वायर है। और आप ये जो सोर्स देख रहे हैं, फेस, न्यूट्रल, अर्थ। फेस सोर्स मतलब कि ये आपका प्लग टॉप हो गया। इसमें जो होता है फेस, न्यूट्रल, अर्थ है। इसमें एक फेस है, एक न्यूट्रल है, बॉडी अर्थ जिसको बोलते हैं। ये आप फ्रेंड्स से डायोड रेजिस्टेंस देख सकते हैं। डायोड रेजिस्टेंस बोले तो आपको मैं यहाँ देख देता हूँ। डायोड रेजिस्टेंस इसको बोलते हैं, जो एक इनपुट सप्लाई लेता है, एक आउटपुट सप्लाई देता है। डायोड का काम यह होता है इनपुट है लेना और आउटपुट देना, रिटर्न सप्लाई नहीं लेना। डायोड का यह काम होता है। और दूसरा फ्रेंड्स वाश टाइमर स्विच, जिसमें 6 वायर है। वाश टाइमर स्विच में आपको ले जाता हूँ, जो मैकेनिक टाइमर स्विच बोलते हैं। देखिए ये है वाश टाइमर स्विच है, जिसमें इसमें 2 3 4, इसके अंदर में 2 है, एक लूप वायर, ये 6 वायर है। वाश टाइमर स्विच इसका एक कनेक्शन है, जिसको ये हम ऑन करते हैं। जिस वाश टाइमर स्विच को ऑन करते हैं तो यह गाड़ी चलता है कपड़ा वाला। और दूसरा मैं आपको बता रहा हूँ स्पिन टाइमर स्विच, जो भी एक मैकेनिक के टाइमर स्विच है। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें ओनली 2 वायर है, रेड में वाइट एंड ग्रे का स्विच यहाँ पर है। स्पिन टाइमर स्विच फ्रेंड्स, अब मैं आपको बतलाने जा रहा हूँ। यह आप जैसे ही इस पावर प्लग को बोर्ड के सॉकेट में डालते हैं तो यह सप्लाई कहाँ कहाँ जाता है, कैसे हम चेक करें, इस डायग्राम में मैं बताने जा रहा हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैं सोर्स से स्टार्ट करता हूँ। पावर केबल जो होता है वहाँ से चालू करता हूँ। फ्रेंड्स देख सकते हैं
ये हमारा फेस है, ये न्यूट्रल है, अर्थ है। जैसे हम प्लग टॉप को सॉकेट के अंदर डालते हैं, स्विच ऑन करते हैं, तो फेस वायर वाइट कलर वायर से डायरेक्ट मेरा वायर जाता है दोनों मोटर में, डायरेक्ट यह मोटर में जाता है। ये फर्स्ट मोटर, सेकेंड मोटर जो वाश टाइमर मोटर है और स्पिन मोटर है। और यह सप्लाई, यह मोटर मैं बतला देता हूँ। एक मोटर ये वायर है और एक मोटर ये वायर है। ये दोनों में डायरेक्ट वहाँ से जैसे प्लग टॉप डालते हैं सॉकेट में, तो वो सॉकेट से डायरेक्ट सप्लाई वाइट वायर में आता है। यहाँ पे देख सकते हो वाइट वायर यहाँ आया है और एक वाइट वायर यहाँ पे सप्लाई आया है। डायरेक्ट 240 वोल्ट यहाँ इसके अंदर में आता है। और एक वाइट वायर से सप्लाई आपको डायोड में आता है। आप फ्रेंड्स देख सकते हैं, एक वाइट वायर से कनेक्ट होके डायरेक्ट आपको डायोड में आता है। और डायोड मैं बता रहा हूँ, डायोड आपका यहाँ पर है फ्रेंड्स। ये डायोड है आपका, ये डायोड में है। और इस डायोड का इनपुट वाइट वायर ये हो गया और ये आउटपुट वायर आपको टाइमर में देते चला गया। आउटपुट वायर टाइमर में चला गया, इनपुट इसका हो गया और टाइमर में आपका ये आउटपुट वायर चला गया। फ्रेंड्स अब तो फेस वायर आपके वॉशिंग मशीन में कहाँ कहाँ जा रहा है, किस किस पॉइंट पे जा रहा हो, तो मैंने बता दिया। एक तो आपको दोनों मोटर में जा रहा है, एक आपको डायोड में आ रहा है। ओनली फेस वायर इसमें तीन ही जगह पर जा रहा है। डायरेक्ट दो मोटर में जा रहा है, एक डायोड में जा रहा है। इसमें ओनली फेस वायर डायरेक्ट होता है और न्यूट्रल वायर से स्विच से कंट्रोल किया जाता है। इसलिए न्यूट्रल वायर से स्विच से कंट्रोल किया जाता है कि इसके अंदर में पानी का काम होता है। बाय द वे कहीं से बॉडी अर्थ हुआ, कहीं पर कुछ फॉल्ट हुआ तो करेंट ना लगे ऑपरेटर को, जिसके कारण न्यूट्रल वायर से कंट्रोल किया जाता है। स्विच से डायरेक्ट मोटर में सप्लाई दिया जाता है और न्यूट्रल वायर से कॉन्टेक्ट किया जाता है। फ्रेंड्स अब तो मैंने देखा, अब दूसरा वायर मैं आपको बतला रहा हूँ न्यूट्रल वायर। न्यूट्रल वायर आप देख सकते हैं, ये ब्लैक वायर है न्यूट्रल। ब्लैक वायर एक न्यूट्रल डायरेक्ट आपको टाइमर स्विच में आ रहा है और दूसरा आपको डोर सेंसर अभी बतला रहा हूँ, डोर सेंसर। और यही डोर सेंसर का इनपुट आउटपुट वायर आपको स्पिन टाइमर में स्विच में जा रहा है। अब ये वाश टाइमर स्विच में आपका न्यूट्रल वायर में बतला रहा हूँ। फ्रेंड्स यहाँ से जो ब्लैक वायर है, इस सॉकेट इस वायर से जो वायर आ रहा है, यहाँ से डायरेक्ट निकल के यह वायर डायरेक्ट निकल के आपको टाइमर स्विच में जा रहा है। ये वायर एक निकल के इधर ये टाइमर स्विच में जा रहा है। ये वायर जो है ना, ये टाइमर स्विच में दे रहा है। देखिए फ्रेंड, ये ब्लैक वायर देखो फ्रेंड्स, ये फ्रेंड ये ब्लैक वायर देखो, ये ब्लैक वायर यहाँ डायरेक्ट टाइमर स्विच में आ रहा है। और एक वायर निकल करके, एक वायर तो आपको टाइमर स्विच में आया और दूसरा वायर डोर सेंसर में जा रहा है। दूसरा वायर यह जो वायर है ना, ये वायर निकल के डायरेक्ट आपका डोर सेंसर है। ये डोर सेंसर यहाँ पर देखिए, ये डोर सेंसर ख़राब हो गया जिसको डायरेक्ट कर दिया गया है। डोर सेंसर कैसे काम करता है? डोर सेंसर कैसे, जैसे ये इसमें हम लोग कपड़ा डालते हैं, इसके अंदर में हम लोग कपड़ा डालते हैं तो इसका डोर होता है। जैसे डोर ओपन करते हैं तो ये पर सप्लाई बंद कर देता है, जिससे मोटर चालू ना हो और ऑपरेटर को कोई खतरा ना हो। जैसे हम डोर को क्लोज करते हैं तो यह जो स्विच है ये आपस में टच हो जाता है। आपस में टच हो जाने के बाद में यह वायर जो देख रहे हैं ऑरेंज में वाइट में सप्लाई आउटपुट दे देता है। ऑरेंज में वाइट सप्लाई देने के बाद में यह सप्लाई स्पिन टाइमर स्विच में चला जाता है। स्पिन टाइमर स्विच बोले तो यह वायर निकल के यह से डोर स्विच से निकल करके आपका यह इस वायर में आता है, यहाँ पर आता है। जो यह स्विच है इसके अंदर में आ जाता है स्पिन टाइमर स्विच में। जो यह जो इससे इस स्विच को ऑन करते हैं
यह सप्लाई इस मोटर को चालू कर देता है, इस मोटर को रोटेट होने इस रोटर घुमाने लगता है। इसका काम यही होता है। फ्रेंड्स, आप न्यूट्रल तो वायर समझ गए, डोर स्विच समझ गए, वॉश मशीन में डोर स्विच किधर आता है, क्या काम होता है समझ गए। अब दूसरा आपका वायर होगा कैपेसिटर का। फ्रेंड्स, वॉश टाइमर स्विच में जो 6 वायर जो 2 वायर निकलता है, रेड और येलो, रेड येलो डायरेक्ट कैपेसिटर में जाता है। एक रेड में सप्लाई जाता है, दूसरा येलो के वायर से रास्ते से निकल के मोटर में जाता है। और दूसरा स्पिन टाइमर स्विच में जो न्यूट्रल कंट्रोल होता है, डायरेक्ट ग्रे वायर से न्यूट्रल मिल जाता है। यहाँ पर डायरेक्ट स्पिन टाइमर स्विच से न्यूट्रल आपको मोटर में मिल जाता है, और इधर से वाइट वायर में वोल्ट मिल जाता है, और ये कैपेसिटर का एक वायर मिल जाता है। यहाँ से कैपेसिटर का वायर एक येलो में ब्लैक वायर मिल जाता है, जिससे मोटर भी चालू हो जाता है और ये भी मोटर चालू हो जाता है। फ्रेंड्स, मैं आपको तो समझा नहीं पा रहा हूँ, बट मैं खुद मोबाइल पकड़ा हूँ। अगर मोबाइल पकड़ने के लिए मेरे पास कोई स्टैंड नहीं है, इसलिए थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। बट इस डायग्राम को आप स्क्रीन मार्क कर ले सकते हो। सेम टोटल ऑल कंपनी का वॉशिंग मशीन में इसी तरह कनेक्शन होता है, थोड़ा बहुत चेंज होता है, बाकी चेक करने का प्रोसेस यही होता है। देख सकते हो, इसको स्क्रीनशॉट मार के ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको वॉशिंग मशीन का डायग्राम में कुछ समझाया। मैं आशा करता हूँ कि मैं कोशिश किया आपको समझाने का, बट मैं फर्स्ट बार वीडियो बना रहा हूँ ना, जिसके कारण मैं अच्छा सा आपको नहीं समझा पाऊँ। बट इस वॉशिंग मशीन का जो डायग्राम बनाया है, इसको आप स्क्रीनशॉट मार के ले सकते हो। यह डवाई डायग्राम ऑल वॉशिंग मशीन में यूज होता है, और ऑल कंपनी के वॉशिंग मशीन में यूज होता है। उसमें ज़्यादा थोड़ा बहुत डिफरेंट होता है, जो आप नॉर्मल रहता है आप उसको चेक कर सकते हो। बट मोटर का, स्विच का, मैकेनिक स्विच का, डायोड का कनेक्शन सेम होता है, और कुछ नहीं। फ्रेंड्स, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करें। मैं कोशिश किया आपको समझाने का, देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, बाय। प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब प्लीज़। थैंक यू।